अभी टाइम हुआ है शाम के 4 और सुबह से बारिश हो रही थी, लेकिन अभी मौसम खुल चुका है तो मैंने भी फैसला किया ग्राउंड जाने का। रास्ते में खूबसूरत नज़ारे का आनंद लेते हुए मैं पहुंचा ग्राउंड, लेकिन वहां जाके देखा कि सभी लोग पहले से ही पहुंच चुके थे। हम जैसे ही पहुंचे मैच भी स्टार्ट हो गया। आज तो हमारी किस्मत ही खराब थी क्योंकि सारे के सारे मैच हार गए। एक तो बारिश ने पहले से ही परेशान कर रखा था और ऊपर से हमारे विकेट भी ऐसे गिर रहे थे जैसे आम के पेड़ से पके हुए आम। सूरज ढलने का भी समय हो रहा है और मौसम भी खराब हो रहा है, तो आज के लिए बस इतना ही। खैर अगली बार हम और ज़्यादा जोश और तैयारी के साथ मैदान में उतरेंगे और जीतने की पूरी कोशिश करेंगे। आज के लिए बस इतना ही। चलो बाय।